বিরোধী সংগঠন টিআরএফ এর দা রেসিস্ট্যান্ট ফ্রন্ট দে রেসিস্ট্যান্ট ফ্রন্ট নামের এই সংগঠন লস্করি তৈবার শাখা বলে জানা যাচ্ছে দা রেসিস্ট্যান্ট ফ্রন্ট লস্করি তৈবার শাখা সংগঠন তারা এই ঘটনার দায় স্বীকার করে যে কাশ্মীরে ভয়াবহ হামলার পিছনে রয়েছে টিআরএফই এমনটাই জানা যাচ্ছে টিআরএফ তারাই এই ঘটনার পিছনে রয়েছে এটা কাশ্মীরের যে জঙ্গি হামলা হয়েছে সেই জঙ্গি হামলার দায় স্বীকার করলো টি দা রেসিস্ট্যান্ট ফ্রন্ট লি তোবার একটি শাখা এটা তারা এই ঘটনার দায় স্বীকার করেছে টি এই ঘটনার দায় স্বীকার করলো

टोटल 26 लोगों की मौत हो गई है और जिसमें 16 लोगों के नाम की पुष्टि उनकी पहचान कर ली गई है और इसके अलावा 26 लोगों के अलावा 10 लोग जो गंभीर रूप से घायल हैं और इस पूरी घटना की जिम्मेदारी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन द रेजिस्टेंस फ्रंट टीआरएफ ने ली है और टीआरएफ की बता दें कि तकरीबन दो हजार में टीआरएफ बनाया गया था क्योंकि पाकिस्तान को ये लग रहा था कि अब जिस तरह अंतर्राष्ट्रीय दबाव उसके ऊपर पड़ रहा है तो लश्कर तैयबा को के खिलाफ कार्रवाई करनी पड़ेगी पाकिस्तान को और यही वजह थी कि 2019 में 2019 में पाकिस्तान की सहायता से और लश्कर तैयबा के ही एक उसका सहयोगी एक फ्रंट है ये टी आर एफ और टीआरएफ uh, ने इस पूरे हमले की जिम्मेदारी ली है जो सूत्र है वो ये बता रहे हैं कि जब आ, लोग आ, वहाँ पे बैठे हुए थे और पिकनिक मना रहे थे तो जो ये आतंकी थे पुलिस की ड्रेस में आए थे लोगों ने उनका पहचान के लिए आ, उनका आधार कार्ड मांगा और जब ये सुनिश्चित कर लिया कि वो एक किसी खास धर्म के हैं तब उनको आ, उनको गोली मार दी तो एक बड़ी घटना है और इस पूरी घटना पे गृह मंत्री एक उच्च स्तरीय बैठक कर रहे हैं और जो सूत्र है वो ये बता रहे हैं कल सुबह केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह घटना स्थल पर जाएंगे और वहाँ का दौरा करेंगे और अभी जो बैठक चल रही है उसमें तमाम राजभवन में मीटिंग चल रही है तमाम बड़े जो सुरक्षा एजेंसियों के अधिकारी है, हैं।, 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 हैं वो मौजूद हैं केंद्रीय गृह मंत्री मौजूद हैं आईबी चीफ मौजूद है केंद्रीय गृह सचिव मौजूद है और अफार उद्दुल्ला जो मुख्यमंत्री हैं वो मौजूद हैं और एलजी मौजूद है तो निश्चित तौर पर एक बड़ी घटना हुई है और सीधे सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो इस पूरे घटनाक्रम के बाद सीधे नजर बनाए हुए हैं और प्रधानमंत्री की तरफ से कहा भी गया है कि जिन लोग जो लोग भी इस घटना के पीछे हैं उनको बख्शा नहीं जाएगा निश्चित तौर पर जो टीआरएफ ने ये जिम्मेदारी ली है अब एक भारत से आवाज आ रही है कि जिस भी संगठन ने इसे इस घटना को अंजाम दिया है उसके खिलाफ कड़े से कदम कड़े से कड़ा कदम जो भारत है उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करें जी ধন্যবাদ মানিস অত্যন্ত রোমহর্ষ ঘটনা এবং যন্ত্রণাবিদায়ক ঘটনা কাশ্মীরের এই গোটা ঘটনায় প্রায় ছাব্বিশ জন পর্যটকের মৃত্যু হয়েছে এবং এই ছাব্বিশ জন পর্যটকদের যেভাবে নৃশংসভাবে খুন করা হয়েছে যেভাবে গুলি করা হয়েছে তা সত্যি অত্যন্ত এবং রোমহর্ষক সেই ঘটনা যারা স্থানীয় যারা প্রত্যক্ষদর্শী তাদের যদি বিবরণ শোনা যায় সত্যি গায়ে কাঁটা দিদায় এই বিবরণ শুনলে আপনাদের জানিয়ে রাখি লস্করি তো এবার শাখা সংগঠন তার রেসিস্ট্যান্ট ফ্রন্ট তারা এই গোটা ঘটনার দায়ী স্বীকার করেছে এবং রীতিমতো হামলা করা হয়েছে হামলা করার পর যেটা বলা হচ্ছে পুলিশের পোশাক করে হামলা করা হয়েছিল চার থেকে ছজন মিলে এরা হামলা করেছে জঙ্গিরা এবং এটাও বলা হচ্ছে যে পাকিস্তানে গিয়ে প্রশিক্ষণ নিয়ে এসে তারা জঙ্গিরা তারপর তারা সেই হামলাটা করেছিল এবং এই গোটা ঘটনা এখনো পর্যন্ত শেষ আপডেট প্রায় ছাব্বিশ জনের মৃত্যুর খবর পাওয়া যাচ্ছে